नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं जुकाम व खांसी से हैं परेशान तो इसे खाने से 9 मिनट में मिल जाएगा छुटकारा। आजकल मौसम बदल रहा है, ऐसे में हर कोई सर्दी खांसी से परेशान है। सर्दी खांसी अपने साथ एक नहीं बल्कि कई सारी बीमारियां लेकर आता है। यदि किसी को सर्दी हो जाए तो फिर पूरे बदन में दर्द, सिर में दर्द, नाक का बंद होना, खांसी और बुखार होना, ये समस्याएं उत्पन्न हो जाती है। ऐसे में आप डॉक्टर के पास दवाई लेने जाते हैं, परंतु आज हम आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसके इस्तेमाल से आप सर्दी खांसी की जो परेशानी है उसे जल्दी राहत पा सकते हैं और आपको डॉक्टर के पास जाकर दवाई लेने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। दरअसल सर्दी खांसी होने पर हम अदरक का रस और शहद का सेवन करते हैं, लेकिन आज हम आपको जो उपाय बता रहे हैं उसके अनुसार आपको कच्चा नहीं बल्कि पकाकर इन सब चीज़ों का सेवन करना है। इससे आपको दोगुना लाभ प्राप्त होगा। इसे आपको जो इस्तेमाल में लाने वाली चीज़ों का प्रयोग करना है वो अब हम आपको बताने जा रहे हैं। गुड़ 100 ग्राम, अदरक 2 से 3 इंच का टुकड़ा, हल्दी पाउडर 1 चम्मच, अजवाइन 1 चम्मच। अब इसे आपको कैसे बनाना है ये हम आपको बताने जा रहे हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले अदरक को छील लें और फिर अच्छे से धो लें। अब अदरक को कद्दूकस करके एक छन्नी की सहायता से इसका जूस निकाल लें। अदरक स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक मानी जाती है। एक प्लेट में गुड़ को भी आप फोड़ लें। एक बड़ा तड़का पैन या फिर कोई भी बर्तन गैस पर चढ़ा दें और फिर उसके अंदर आप गुड़, अदरक का जूस, अजवाइन और हल्दी पाउडर डालकर कुछ देर पकाएं। यदि आपको कच्ची हल्दी मिल जाती है तो यह आपके लिए दुगना लाभ देगी, लेकिन यदि कच्ची हल्दी नहीं मिलती है तो आप हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी चीज़ों को कुछ देर पकाएं जब तक ये गाढ़े ना हो जाएं। पकाते समय इसे बीच बीच में चलाते रहें ताकि ये जले ना। जब यह पदार्थ गाढ़ा हो जाए तो इसे आप एक बर्तन में निकाल लें और फिर इसका सेवन करें। सेवन करने के लिए आप 1 चम्मच का इस्तेमाल करें। आप इसे दवा के तौर पर सुबह, शाम और दोपहर 3 टाइम ले सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि जब इसे आप खाएं तो पानी ना पिए बल्कि कुछ देर बगैर पानी पिए ही रहे। और आप इसे बच्चे को भी दे सकते हैं, क्योंकि इसे आपके बच्चे को देने से उसको हर प्रकार से राहत प्राप्त होगी सर्दी जुकाम की तकलीफ से। क्योंकि बच्चे अक्सर दवाई खाने से परहेज करते हैं तो वो इस पदार्थ को बहुत ही आसानी से खा भी लेंगे। हालांकि अदरक का जूस थोड़ा कड़वा होता है और यदि आप अपने बच्चे को अदरक का जूस देंगे तो वो नहीं पिएंगे, परंतु यदि आप उन्हें इस तरीके से बनाकर ये पदार्थ देंगे तो वो बहुत जल्दी खा लेंगे, क्योंकि इसमें गुड़ की मिठास है। गुड़ में आयरन भरपूर मात्रा में होता है जो बच्चों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।